नमस्कार दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग। आज की वीडियो में मैं आपको टाटा अल्ट्रॉज के ब्रेक पैड के बारे में जानकारी दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इस गाड़ी के ब्रेक पैड में एंटी रैटल क्लिप नहीं लगी हुई है। यह है एंटी रैटल क्लिप जो कि ब्रेक पैड में लगी होनी चाहिए। ये जो ब्रेक पैड आप देख रहे हैं, ये कस्टमर ने आउटसाइड से लगवाए थे क्योंकि वो उस टाइम कौसानी में थे और गाड़ी में ब्रेक मारने में नॉइस होने के चलते उन्होंने ये ब्रेक पैड बाहर से चेंज करवाए। कस्टमर को जब लगा कि ब्रेक मारने में ब्रेक से नॉइस आ रही है, तब जाके उन्होंने कौसानी में बाहर के मैकेनिक को ब्रेक चेक करवाए। उन्होंने देखा कि ब्रेक पैड ख़त्म हो चुके हैं और ब्रेक पैड चेंज करने की ज़रूरत है। कस्टमर को मजबूरी में ब्रेक पैड चेंज करवाने पड़े क्योंकि टाटा सर्विस सेंटर कौसानी में नहीं है। जब उन्होंने ब्रेक पैड चेंज करे तो ये जो ब्रेक पैड थे, बाहर के आउटसाइड के जो ब्रेक पैड थे, ये कंपनी के ब्रेक पैड की तुलना में अधिक बड़े थे, जिस वजह से जो मैकेनिक था उन्होंने ब्रेक पैड में एंटी रैटल क्लिप नहीं डाली, जिसे ब्रेक की पत्ती कहा जाता है। कस्टमर ने ब्रेक पैड डलवाने के बाद देखा कि ब्रेक पैड डलने के बाद उनकी गाड़ी में एक नॉइस आ रही है और ये नॉइस ऐसी थी जैसे कि कोई मेटल का पार्ट आपस में टकरा रहा हो और ब्रेक पेडल हल्का सा पुश करने में ये आवाज़ बंद हो जाती थी। देन फाइनली कस्टमर गाड़ी हमारे पास लेके आए और गाड़ी का जब हमने रोड टेस्ट किया तो हमें फील हुआ कि गाड़ी में जैसे खन खन की नॉइस आ रही है। कस्टमर ने हमें बताया कि उन्होंने ब्रेक पैड बाहर से डलवाए थे और जब उन्होंने ब्रेक पैड डलवाए तब से ये आवाज़ उनकी गाड़ी में आ रही है और ब्रेक पेडल हल्का सा पुश करने में ये आवाज़ बंद हो जाती है। हमने गाड़ी के ब्रेक्स ओपन किए तो हमने देखा कि गाड़ी में एंटी रैटल क्लिप तो है ही नहीं और ब्रेक पैड आउटसाइड के हैं। हमने कस्टमर को बताया कि ब्रेक पैड चेंज करने पड़ेंगे और ब्रेक पैड के साथ ही एंटी रैटल क्लिप आती है और ये चेंज होने के बाद ये जो नॉइस आ रही है, ये नॉइस आना बंद हो जाएगी। तो उन्होंने कहा कि हाँ, आप ब्रेक पैड चेंज कर दीजिए। हमने गाड़ी के ब्रेक पैड चेंज कर दिए, कैलिपर की पिनों की ग्रीसिंग कर दी तथा एंटी रैटल क्लिप इसमें इंस्टॉल कर दी। एंटी रैटल क्लिप को आम भाषा में ब्रेक की पत्ती भी कहा जाता है। ब्रेक पैड चेंज होने के बाद फाइनली हमने गाड़ी का रोड टेस्ट किया और गाड़ी ओके हो गई। गाड़ी में कोई नॉइस नहीं थी, कोई साउंड नहीं था। इसके बाद हमने कस्टमर को जॉइंट रोड टेस्ट करवाया और उन्होंने कहा कि हाँ, गाड़ी अब ओके है। ये अल्ट्रॉज व्हीकल पांडे जी की गाड़ी है, जिनसे मैं बहुत अच्छी तरीके से परिचित हूँ। मैंने उनसे पूछा कि क्या मैं इस वीडियो को अपलोड कर सकता हूँ जिससे और कस्टमर को भी फ़ायदा मिलेगा, नॉलेज मिलेगी। तो उन्होंने कहा हाँ, आप कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और पांडे जी अपनी गाड़ी का कोई भी काम सर्विस सेंटर के अलावा बाहर नहीं करवाते हैं, चाहे बॉडी शॉप का काम हो, सर्विस हो या कोई भी प्रॉब्लम गाड़ी में आ रही हो। वो पहले मुझे कॉल करते हैं, उसके बाद सर्विस सेंटर में आते हैं।
और इस गाड़ी को पैक करने के बाद अब हम पांडे जी को हैंड ओवर कर देते हैं। तथा एक थैंक्स तो बनता है पांडे जी के लिए जिन्होंने ये वीडियो अपलोड करने की हमें परमिशन दी, जिससे और कस्टमर को फ़ायदा मिले और कभी किसी और कस्टमर को कोई ऐसी दिक्कत का सामना ना करना पड़े। सारी जानकारी आपको मैंने इस वीडियो में दे दी है जिसका आपको लाभ मिल सके। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे चैनल से जुड़े रहिए, हम आपके लिए और भी ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो लाते रहेंगे जिससे आपको नई नई नॉलेज मिल सके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम आपको आपकी गाड़ी में आ रही प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए तथा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जय हिंद।